आप देख रहे हैं ARTV चैनल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सैयद शाह के साथ ARTV पर खबरनामा। मरकजी सियाहत वजीर जी किशन रेड्डी ने आज करीमनगर जेल में बीजेपी के रियासती सदर बंडी संजय से मुलाकात की। जेल में पुलिस ने इन्हें मिलने की इजाजत देने के बाद जी किशन रेड्डी, हुजूराबाद रुकन असेंबली ई राजेंद्र और दिगर पार्टी कायदीन ने मुलाकात के औकात में बंडी संजय से मुलाकात करते हुए बातचीत की। वाज़ह है कि करीमनगर कोर्ट ने बंडी संजय को 14 दिन की जुडिशियल कस्टडी में दिया है। बाद अज़ां किशन रेड्डी ने मीडिया से बात करते हुए तफसीलात बताई। सर जरपण पर जरपण है। हाँ ओके। पहले मातार था ना आटे। ओके। लेकिन आवे संजय संजय ब्रदर संजय के पो सर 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 सॉरी सर पार्टी कार्यकर्ता तो कलिसी జాగరణ చేయాలనుకున్నప్పుడు మరి ముఖ్యమంత్రి గారి కుటుంబానికి వచ్చిన ఇబ్బంది ఏందో ఎవరికైతే అర్థం కాలేదు। ఉద్యోగస్తుల సమస్య మీద భారతీయ జనతా పార్టీ పోరాడే హక్కు లేదా? పోరాడాల్సినటువంటి బాధ్యత మాపైన లేదా? మరి ఎందుకోసము ఏ ప్రాతిపదికన ఈ భవనం, ఇది ప్రైవేట్ భవనము, ఒక గౌరవ పార్లమెంట్ సభ్యులు ప్రజల సమస్యల మీద ప్రజల ఫిర్యాదులు గాని ప్రజల కోసం ఏర్పాటు చేసుకున్నటువంటి భవనం ఇది? ఇదేమి కేసీఆర్ కుటుంబ భవనం కాదు, కేసీఆర్ కుటుంబం రెంట్ ఇస్తలే దీనికి। ఇక్కడ ఎవరి దయాదాక్షిణ్యాలతో ఈ ఆఫీస్ నడవడం లేదు? ఇది ప్రజా ఫిర్యాదుల భవనము, ప్రజల కోసం పోరాటం చేసేటువంటి భవనము। ఈ భవనంలో రాష్ట్ర అధ్యక్షులుగా తన బాధ్యత నిర్వర్తించేటువంటి ప్రయత్నంలో జాగరణ చేయాలనుకున్నప్పుడు ఎందుకోసం పోలీసులు ఈ భవనం మీద దాడి చేశారు? ఈ యొక్క భవనం యొక్క డోర్లు గడ్డపారాలు పెట్టి డోర్లు పగలగొట్టడం ఏంటి? గ్యాస్ కట్టర్స్తో డోర్స్ పగలగొట్టడం ఏంటి? అద్దాలు పగలగొట్టడం ఏంటి? సీసీ కెమెరా ఎత్తుకపోవడం ఏంటి? మిర్చి పౌడర్లు తీసుకొచ్చి ఆఫీసులో పెట్టడం ఏంటి? విపరీతంగా మహిళలనేటువంటి ఆలోచన లేకుండా విచక్షణ రహితంగా మహిళా కార్యకర్తల మీద దాడులు చేయడం ఏంటి? ఎన్నికైనటువంటి కార్పొరేటర్లపైన ఇక్కడ కరీంనగర్ నుంచి ఎన్నికైనటువంటి పార్లమెంట్ సభ్యుడిపైన ఇక్కడ ఉన్నటువంటి మాజీ ఎమ్మెల్యేలపైన విచక్షణ రహితంగా దురుసుగా అమర్యాద పూర్వకంగా వ్యవహరించడం ఏంటో ఈరోజు ముఖ్యమంత్రి గారు చెప్పాలి। వాళ్ళకి ఏ రకమైనటువంటి అధికారం ఉంది ఇక్కడికి రావడానికి? ఇదేదో ముఖ్యమంత్రి కుర్చీ కోసం చేస్తున్నటువంటి పోరాటం కాదు। ముఖ్యమంత్రి గారు వెంటనే రాజీనామా చేయని చెప్పాలా? ఎవరి మీద దాడి చేసే కార్యక్రమం కాదు, ఆ అలవాటు మాకు లేదు కూడా। శాంతియుతమైనటువంటి పద్ధతిలో గాంధీ మహాత్ముడు సూచించినటువంటి సత్యాగ్రహ స్ఫూర్తితో చేపట్టినటువంటి కార్యక్రమం ఇది। ఇది పూర్తి స్థాయి గాంధీ గారు సూచించినటువంటి సత్యాగ్రహం దారిలో జరిగేటువంటి కార్యక్రమం ఇది।
पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए गुमशुदा लड़की को ढूंढ निकाला है। वो कैसे, आइए सुनते हैं बहादुरपुरा सीआई की जुबानी। ऑन 1/12/2021 वन लेडी केम टू पीएस एंड लॉज्ड ए कंप्लेंट, हर यंगर डॉटर इज मिसिंग from our house. On basing on that, the case has been registered. During the course of investigation, on 31/12/21, the victim sent a Instagram to the his younger sister. Basing on that, police and our younger sister go to the spot and apprehended the risk the victim, brought to the PS and recorded the statement. On the recorded the statement, basing on the section has been altered. On the during the course of investigation, I watched the police to the to apprehend the accused. Yesterday, police went to the spot and apprehended the two ladies and is brought to the police station. Our case mein do male accused absconding hai, Samir and Afis. Unu aane ke baad aur ki kon kon wo case mein involvement hai unka custody liye to pura malum hota. उनको पहले वो बच्ची ये बहादुरपुरा से फिजा फिश बिल्डिंग गया, वहाँ से थोड़ा बच्चा उनको पीछे पीछे पकड़ तो दूसरा उधर बाजू को ऑटो वाला आई तो वो समीर ऑटो है हफीज है वो दोनों को मिले, मिलकर उधर वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करे। वहाँ से वो समीर हफीज उनको ले बच्चे के लेके उनको घर को लेके गया। वहाँ वो दोनों लेडीज़ को पहचानत करे, वहाँ मिले तो थोड़ा दिन इधर अतापुर राजनगर लिमिट्स में है उनका मकान, वहाँ से शिफ्ट करे महिला देवरमपल्ली रखे। वहाँ से पुलिस वाला लाके उनको रिस्क करके पुलिस स्टेशन के लाके उनमें केस रजिस्टर करे, उनको आज कोर्ट में प्रोड्यूस करते दोनों लेडीज। उनको अब तक रिकॉर्डेड में कुछ भी नहीं है, वही वेरीफाई करते उनको, वो दूसरा पीएस में है वो ऐसा लोग का पूरा डिटेल देके वेरीफाई करते। सर अभी कितने लोग अरेस्ट हुए? अब तक दो लेडीज का अरेस्ट है, वो आज कोर्ट में प्रोड्यूस करते हैं। वो दो अब्सकॉन्डिंग है ऑफिशियली उनका नाम, उनको कब वो मेल को अटेंड करे तो कौन कौन है तो उनको मालूम होता, उन लाते बोल के बोल रहा है, उन स्टेटमेंट में दे दी है उन कन्फेशन में, उनको मालूम है कौन उधर उन्होंने भेज देते कस्टमर को बोल के बोल रहे हैं। सर ये इन्वेस्टिगेशन में कुछ आया क्या? सेडेशन बोल के दे दिए उनको सेडेशन को, पहले सेडेशन देने के बाद वो समीर पहले हफीज उनको फोर्सबली रेप करे, आने के बाद दूसरा वाला को डेली वैसा बुला के कस्टमर को बुला के रूम में रख के वही प्रॉस्टिट्यूशन चल रहा है उनका। कितने दिन रूम में था सर? कितने रूम में? वो 26 से रूम पे है उधर, पहले इधर ही है वो बोर में उधर ही है। ARTV चैनल सिर्फ एक चैनल ही नहीं बल्कि अवामी फलाह और बेबुद में भी अहम रोल अदा करते हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी के तौर पे आज तेलंगाना ग्रीन क्रॉस सोसाइटी के टाउन से दफ्तर ARTV न्यूज चैनल मलकपेट पर जॉब मेला का इनेखात अमल में आया। इस जॉब मेले में 30 से जायद मुख्तलिफ कंपनियों ने हिस्सा लिया। इस मौके पर 200 रोजगार के मुतलाशी नौजवानों ने इस्तेफादा किया। मुख्तलिफ कंपनियों ने तकरीबन 40 उम्मीदवारों को ऑफर लेटर्स हवाले किए। इस जॉब मेले के इनेखाद में ARTV के MD मोहम्मद फुरखान और तेलंगाना ग्रीन क्रॉस सोसाइटी के बानी सदर ख्वाजा सईद उद्दीन ने अहम किरदार अदा किया। We'll be right back.
अस्सलाम वालेकुम, आई एम मोहम्मद फुरखान, मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ एआरटीवी चैनल। ए मेगा जॉब मेला हैज़ बीन ऑर्गेनाइज्ड बाय मिस्टर आबिद रशीद एआरटीवी चैनल एट मलकपेट। टुडे दैट इज ऑन 3rd January 2022 मोर देन 20 रेप्यूटेड कंपनीज हैज़ बीन पार्टिसिपेट इन जॉब मेला टू कंडक्ट इंटरव्यूज फॉर बोथ उर्दू एंड इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स लुकिंग फॉर जॉब्स। The event was conducted between 9 a.m. to 5 p.m. in the premises opposite to ARTV channel's office at Malakpet. We are really thankful to Ishtiaq Ahmed uncle to providing us the space in his premises to conduct the job mela. Alhamdulillah, the program was a success. Many applicants from all over the city has turned into face interviews. This event done by benefit the youth of the day who are struggling to find jobs. My father, Mr. Abid Rashid, had always believed in extending his help no matter how little to the community. We, his children, want the legacy of his to continue the same way with the of jobs. And hence ARTV channel has solely taken this initiative has organized this job this initiative and have organized this job mela. मेडिकल टीम की जानिब से आज सफदरनगर अल्लापुर में मुफ्त मेडिकल कैंप का इनेखाद अमल में आया। इस कैंप का अफ्ताह कॉरपोरेटर सबिया गौसुद्दीन के हाथों अमल में आया। मुकामी लोगों ने बढ़ चढ़ कर अपनी तिब्बी जांच करवाई। इस मौके पर बस्ती वेलफेयर सदर अब्दुल हमीद, अब्दुल सलीम, बालनगर माइनॉरिटी प्रेसिडेंट उमर खदा, इस्माइल के अलावा दीगर मौजूद थे। इधर देखो, वो आखिर में कब आ रहा हूँ। हाँ इधर इधर भैया, ओके बेटा चूसा मैडम, इधर इधर
तुम्हारे पापा को बोलो पहले आज मल्लारेड्डी आज साबेद नगर में मल्लारेड्डी हॉस्पिटल के तरफ से फ्री मेडिकल सफदर नगर में मल्लारेड्डी हॉस्पिटल तरफ से फ्री मेडिकल कैंप कंडक्ट करा था और हमारा कॉरपोरेटर मैडम सबिया गौसुद्दीन मैडम के सपोर्ट से हम लोग फ्री मेडिकल कैंप लगाया था इधर। अब तक ओपी आउट पेशेंट एक 200 आया था, उन लोगों को देख के फ्री मेडिसिन भी डिस्ट्रीब्यूट करा था। ये अपना कॉलोनी मेंबर्स को और सपोर्ट करे सो हेल्पर, थैंक यू। क्या क्या लगाया सर इसमें? इसमें आर्थो और जनरल मेडिसिन लगाया था और डेंटल, तीन डिपार्टमेंट लगाया था। टैबलेट फ्री है सर? हाँ, टैबलेट्स किसको ज़रूरत है उन लोगों को बेसिक टैबलेट्स दे के फ्री में दे के ये करा था। चेकअप क्या क्या है सर? ऑर्थोपेडिशन घुटने के और दम छेड़ने का, कांसी का, फीवर का और दांतों का। डॉक्टर ऑर्थोपेडिशन है, नेक्स्ट जनरल फिजिशियन, डेंटल, डेंटिस्ट। कितना टारगेट है? टारगेट अभी तक 250 हुआ, देखना आप कितना तक। वन तक, 10 to 1। रवि, रवि है। मेरा नाम अब्दुल हमीद है, बस्सी लीडर हूँ मैं सफदर नगर का। यहाँ पे जो ना मल्लारेड्डी की तरफ से, मल्लारेड्डी हॉस्पिटल की तरफ से यहाँ पे सफदर नगर में कैंप डाले हुए दवाखाने का, और जो ना उसमें शुगर बीपी और जो ना हथापारा का कुछ हार्ट का भी रहा तो मल्लारेड्डी दवाखाने को लेके जाके इलाज कर लेते। ये हमारे कारपेटर सभ्या गौसुद्दीन साहब की जानिब से और हमारे जो ना कृष्णाराव साहब MLA साहब की जानिब से, मल्लारेड्डी साहब की जानिब से आज जो है ना सफदर नगर में कैंप लगा चुके हैं। आज सुबह से 10 बजे चालू करे हैं, 300-350 आदमियों को देखे हैं और पब्लिक आ रही है और भी पूरे मेडिसिन फ्री है और भी पब्लिक को देखते बोल के बोले डॉक्टर साहब लोग और अच्छा हमारे को सफदर नगर को अच्छा हेल्प कर रहे, अच्छे दवाएँ दे रहे, अच्छा गवर्नमेंट से अपने को अच्छा हेल्प पा रहा और हमारे मल्लारेड्डी साहब का शुक्रिया अदा कर लेते हुए मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मल्लारेड्डी साहब का, हमारे कृष्णा राव MLA साहब का, एरिया कुकरपल्ली डिवीज़न के MLA साहब हमारे कृष्णा राव साहब, सभ्या 116 सभ्या गौसुद्दीन साहब का। आज इसमें चेकअप जो है ना BP शुगर और टॉयलेट और तुम्हारे क्या बोलते हथापरा का, बुखार का, हार्ट भी है, किसी को हार्ट पेशेंट भी है तो उनका भी फ्री इलाज करते बोले मल्लारेड्डी दवाखाने को भेजे तो अच्छा है सहूलत के। आप देख रहे हैं ARTV चैनल। कोविड-19 और ओमिक्रॉन वबा के पेश नज़र हुकूमत की जानिब से एहतियाती तदाबील में मास्क का इस्तेमाल लाजिम कर दिया गया है। वहीं आज आसिफ नगर पुलिस स्टेशन हुदूद गुड़ी मलकापुर में मास्क न लगाने वालों के खिलाफ मुहिम चलाई गई, मास्क का इस्तेमाल न करने वालों पर जुर्माना आयद किया गया। Para
चलो देखो पली पुलिस ने मोहम्मद रिजा हुसैन साकेन मंगलहाट की एक शिकायत पर कार्रवाई करते हुए दो सारखीन को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक बताया जाता है कि कृष्णा रेड्डी नगर मायलादेवपल्ली में मौजूद गौरी पॉलीमर्स एंड स्टाइल के नाम से एक प्लास्टिक कंपनी है। 3 जनवरी 2022 को दो नामालूम अफराद ने ऑटो में आकर इस कंपनी में दाखिल हुए और बातचीत के दौरान कंपनी में मौजूद कारकुनों के सेलफोन्स का सरखा कर लिया। जब कंपनी के अमला ने इन्हें पकड़ने की कोशिश की मगर सारखीन वहां से भागने में कामयाब रहे। जिस ऑटो से वो आए थे वो वहीं छोड़कर फरार हो गए। अंदाशा लगाया जा रहा है कि यह ऑटो भी चोरी का हो सकता है। पुलिस ने फौरी हरकत में आते हुए ये दो सारखीन को गिरफ्तार कर लिया जिनमें 22 साल शेख मजहर साकिन उपगुड़ा जो पेशे से वॉल पेंटर बताया गया, जबकि दूसरा सारिख 21 साल सैयद आमिर साकिन इंजन बोली पेशे से वेल्डर बताया गया है। पुलिस ने इनके कब्जे से 4 मोबाइल फोन के अलावा एक ऑटो को भी जब्त कर लिया है। नाज़रीन हम आपको बता दें कि ये दोनों सारखीन मुख्तलिफ मुकदमात में मुलविस बताए गए। 3 तारीख को नाइट में उन्होंने सो रहा था, वो टाइम में एक दो जने आके दीवार कूद के उनका फोन 4 फोना लेके जा रहे बोल के उन्होंने आवाज सुन के उनको पकड़ने को गए तो वो लोग चले गया भाग के जाने सो टाइम पे उन्होंने चोरी करने को लाए सो एक ऑटो को वहीं छोड़ के भाग गया वो लोग। हमारे को कंप्लेंट आने के बाद हम लोग केस रजिस्टर करने के बाद हमारा क्राइम टीम DSI एंड DI उनका क्राइम टीम पूरा इन्वेस्टिगेशन करके विदिन 24 आवर्स में एक दो चोरों को पकड़ लिया। एक शेख मजहर अलियास मजहर बाबा अलियास शेख नवाज और एक सैयद आमिर अलियास सैयद आमिर। ये लोग प्रीवियसली एवन शेख मजहर बादशाह 7 केसों में इसे पहले जेल को जाके आए सो है इन्हों और एक ए टू सैयद आमिर 3 केसों में जेल को जाके आए सो है ये लोग प्रीवियस ऑफेंडर्स है। इनका भी यही काम है रातों में फिरना, कोई भी मौका मिले तो चोरी करके लेके जाना बोल के था इनको। इनको भी आज पकड़ के विदिन 24 आवर्स में ये दो जने को भी पकड़ के जेल को भेज रहे हैं लोगों को। ये दो केस में अच्छा इन्वेस्टिगेशन करके विदिन 24 आवर्स में ये केस डिटेक्ट करने को इन्वेस्टिगेशन करे सो क्राइम टीम को पूरा DSI कुमार गौड़ को DI राजेंद्र गौड़ को उनका पूरा टीम को हम लोग अप्रिशिएट करके उनको रिवार्ड देना बोल के CP साहब को भी एक रिवार्ड प्रपोजल भेज रहे। सर अभी सेकंड फोन भी 4 फोना रिकवरी हो गया, ये 7 गाड़ी भी, ये दूसरा केस में 7 गाड़ी एक ऑटो भी रिकवरी हो गया। सर ये पूरे ये A1 का इधर ही हैदराबाद, A2 का भी इधर ही हैदराबाद है, ये पूरों का वो केस में है सो दो जने का, ये केस में है सो दो जने का भी पूरा हैदराबाद। मसले पर आप आज कमिश्नर ऑफिस गए थे, क्या कहना है क्या है? देखिए न्यू ईयर से एक ये आया है 1 जनवरी से एक बुल्ली डील्स नाम का बुल्ली बाई करके एक पोर्टल पे जो गिट हब का है वहां पर दिखाया जा रहा है कि काफी मुस्लिम महिलाएं जो है जो सोशल एक्टिविस्ट है पत्रकार है उनके फोटो डाले जा रहे हैं, उनका ऑक्शन किया जा रहा है। पहले भी गिटहब के ऊपर सुल्ली डील्स चला था, इसी तरह के हमारी महिलाओं के हमारी माँ बहनों के फोटो को अपलोड किया जा रहा था और उनका ऑक्शन किया जा रहा था, काफी कंप्लेंट हुई मगर कोई अरेस्ट नहीं हुआ इसकी वजह से अब ये बुल्ली डील्स चालू कर दिया है लोगों ने। तो हमने आज पुलिस कमिश्नर साहब के पास एक निवेदन दिया, हम ज्वाइंट चीफ कमिश्नर को मिले, हम ज्वाइंट कमिश्नर लॉ एंड ऑर्डर से मुलाकात की, कमिश्नर साहब से मुलाकात की, हमने कंप्लेंट की कॉपी दी कि सर ये जो गिट हब है इसको बंद करने से ये नहीं रुकेगा, इसके पीछे जो लोग इन्वॉल्व है उन लोगों को अरेस्ट किया जाए, उनकी जगह सलाखों के पीछे ये दरिंदे
ये हमारी माँ बहनों की इस तरह से इज्जत उछालने का किसी को अधिकार नहीं है। देखिए, उन्होंने मुसलमान हमारी महिलाओं के फोटो डाले, हिंदू महिलाएं भी जो हमारी माँ बहनें हैं उनकी भी पूरी इज्जत करते हैं। हम तो चाहते हैं किसी भी महिला का अपमान ना हो, मगर इस तरह से किसी महिला के फोटो को आप डाल के ऑक्शन करना, ये तो पूरा तरह अपमान है। तो हमने काफी मुख्तलिफ सेक्शन बताए उनको, और सीपी साहब, कमिश्नर, ज्वाइंट सीपी साहब सबने हमको आश्वासन दिया है कि हम FIR करें और हम बहुत जल्दी अरेस्ट करेंगे। मैंने कहा FIR से पूछे तो अरेस्ट करिए, ये अरेस्ट होंगे तो आगे से ऐसा नहीं होगा। तो हमको आश्वासन दिया है कि हम अरेस्ट करेंगे, बहुत जल्दी अरेस्ट करेंगे। और हम ये कहना चाहते हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पूरी तरह से इस केस को फॉलो अप कर रही है, और जब तक ये दरिंदे अरेस्ट नहीं होंगे हम लोग पीछे लगे रहेंगे इनके, और हम देखेंगे कि किस तरह से ये जो इस तरह के काम करने वाले लोग हैं, ये दरिंदे हैं, जो ये लोग जो हमारी महिलाओं का सम्मान नहीं करते, उनको अपमानित करते हैं, वो जब तक सलाखों के पीछे नहीं जाएंगे हम खामोशी से नहीं बैठेंगे और हम हमारा प्रयास जारी रखेंगे। नाजरीन, आप देख रहे थे AR TV पर खबरनामा। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज। आप देख रहे हैं AR TV चैनल।